हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब कैसे हो? आई हो आप सब बहुत अच्छे होगे। तो अगेन मैं मीशो की अनबॉक्सिंग कर रही हूँ और यहाँ पर मैंने एक वुमेन क्लासिक ड्रेस ऑर्डर किया हुआ है जिसकी MRP 216 रुपये है। तो ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट आया हुआ है, मैं आपको बता दूं, बहुत ही प्यारा आया है और ये आपकी थाइस तक जाएगा, इतना लंबा है और मुझे पर्सनली बहुत पसंद आया है। फैब्रिक भी बहुत अच्छा है। 216 रुपये में और इससे अच्छा प्रोडक्ट नहीं मिल पाएगा आपको। इसका कोड मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो परचेस कर लीजिएगा। और ये अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा और नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन के साथ कीजिएगा। थैंक यू सो मच एवरीवन, थैंक यू सो मच।